दोस्तों, ये हमने सोल्डरिंग आयरन बनाया और ये देखो ये अच्छे से काम भी कर रहा है। तो आज इसको हम बना कर बताते हैं कि कैसे बनाते हैं इसको बनाने के लिए आपको क्या क्या चाहिए हो। सबसे पहले आपको एक कॉपर का वायर चाहिए जो इस तरह का हो। इसका एक छोटा सा टुकड़ा ले लेना है और उसके बाद थोड़ा आपको यहाँ रेती या किसी और चीज़ से रगड़ कर थोड़ा आगे से तीखा कर लेना है ताकि सोल्डरिंग अच्छे से हो जाए। फिर आपको एक वो पाइप लेनी है जो ये हीट नहीं होती है, हीट होने पर भी जलती नहीं है। ये आपको किसी शॉप से ले लेनी है इलेक्ट्रॉनिक। फिर इस तरीके से आपको इस पे चढ़ा देना है। इस पे चढ़ाने के बाद आपको एक वायर चाहिए जो कॉपर का हो। फिर दो सिरों में लगाना है, एक ऊपर की तरफ लगा देना है, एक तरफ नेगेटिव और एक नीचे लगा देना है पॉजिटिव। अच्छे से कस देंगे, यहाँ से ही देना और इसको भी एक और चढ़ाना होगा। फिर एक इस तरफ और लगा देते हैं। ये लगाने के बाद आपको ज़रूरत पड़ेगी नाइक्रोम वायर की जो हिट होता है। मतलब ये नेगेटिव पॉजिटिव दोनों को लगाने पे गर्म होता है। इतना सा आपको टुकड़ा काट लेना है। फिर इससे कनेक्ट करके इसके ऊपर गोल गोल घुमाते हुए ऊपर वाले से कनेक्ट कर देना है, ऊपर वाले वायर से। इस तरीके से कुछ इस तरीके से आपको लगा देना है। फिर इन दोनों पे आपको कवर चढ़ाना होगा ताकि आपस में ये भिड़े ना, शॉर्ट सर्किट ना। इस तरीके से लगाना और उस पर भी लगाना। और इन सभी को इस तरीके से करके इस पे एक और वायर लगाना होगा आपको। चढ़ा देना इसके। इस तरीके से आपको इसके अंदर फिक्स कर देना है। केबल लगा देनी है ताकि आप इसको 12 वोल्ट वोल्टेज दे पाए। ये डीसी आयरन है 12 वोल्ट का। यहाँ पे दोनों वायर कनेक्ट कर देना है वो। कैसे करके हम ऊपर टेप लगा देते हैं इसको। इस तरीके से आपको भी टेप लगा देना है और फिर वो हमारा जो हमने पहले उसकी बॉडी बनाई थी उसके अंदर इसको फिक्स करना है। इसके अंदर फिक्स कर देना है। ये स्टील का हमें पाइप ले लेना है और इसके ऊपर चढ़ा देना है ताकि ये गर्म हो जाए अच्छे से। हम फिक्स कर देते हैं इसके ऊपर और अभी हमें इसके अंदर 12 वोल्ट की सप्लाई चाहिए। हमारा
12 वोल्ट की सप्लाई देते हैं और टेस्टिंग करते हैं सोल्डरिंग को। ये देखो अच्छे से मेल्ट कर पा रहा है और सोल्डरिंग करके भी हम आपको यहाँ पे दिखा देते हैं। ये देखो अच्छे से काम कर रहा है। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि ऐसे वीडियो आप देखते रहो। धन्यवाद।